तो ये देखिए, ये है गीता भवन का घाट है। यहाँ पे स्टे करने के लिए भी आपको दी गई है, ऊपर में भी आपको स्टे करने के लिए जगह है। और उसी के पास में यहाँ पे घाट है, देखिए घाट दिए गए हैं। और यहाँ पे घाट 2 घाट है। यहाँ पे महिलाओं के लिए अलग है और पुरुषों के लिए अलग है। तो देखिए ये हमारा घाट है। यहाँ पे आप घाट पे आ सकते हो। तो यहाँ पे स्टे करने के लिए ऑप्शन काफ़ी दिए हुए हैं। और यहाँ पे संत रहते हैं। संतों के साथ में यहाँ पे एक और ऐसे वो जो सन दिया हुआ है, वो यहाँ पे रात को ठिकने के लिए। और यहाँ पे ये घाट बड़ा ही सुंदर है। रात को यहाँ पे होती है कीर्तन वगैरह। और कीर्तन के बाद यहाँ पे आपको सोने के लिए सुविधाएं दी हुई है। देखिए ये सुविधा है यहाँ पे भाई साहब। और यहाँ पे चार्जिंग का पॉइंट भी है। तो अगर आपको फंड करना है ऋषिकेश आने के लिए, तो शाम को यहाँ पे आरती वारती भी होती है। और तो आरती के बाद यहाँ पे आप बैठिए और मज़े कीजिए। तो बोलो हर हर गंगे हर हर महादेव।